अरे बच्चों, ये देखो बच्चों, हमारी काव और डक। बच्चों, हमारी काव के पास बहुत सारे बर्तन थे। बच्चों, हमारी काव और डक के बर्तन कोई चोरी करके ले गया। बच्चों, चलो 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 बच्चों, अब हम उन्हें ढूंढ कर लाने वाले हैं। बच्चों, ये देखो, हमारे पास बल्ली ट्रक है। चलो हम बल्ली ट्रक को लेकर चलते हैं और काव और डक के सभी बर्तनों को ढूंढ कर लाते हैं। अरे रुको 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 ट्रक गाड़ी। अरे ये देखो बच्चों, इस बड़े से गड्ढे के अंदर ये नीले कलर का ट्रैक्टर पड़ा हुआ है बच्चों। और ये देखो बच्चों, एक ट्रैक्टर साइड में उल्टा पड़ा हुआ है। चलो बच्चों, इनकी मदद करते हैं और इन दोनों ट्रैक्टर को बाहर निकालते हैं गड्ढे से। चलो बच्चों, पहले इस वाले ट्रैक्टर को बाहर निकालेंगे। देखो बच्चों, ये तो फोर्ड ट्रैक्टर है। चलो बच्चों, इसको साइड में रखते हैं। बच्चों, अब इस वाले ट्रैक्टर को सीधा करते हैं और फिर इसको बाहर निकालेंगे। बच्चों, ये देखो बच्चों, ये तो HMT ट्रैक्टर है। और बच्चों, अब अपने ट्रक को लेकर आगे चलेंगे बच्चों, क्योंकि हमें अपने काव और डक के बर्तन भी ढूंढने हैं। चलो बच्चों, ट्रक गाड़ी को लेकर चलते हैं। अरे रुको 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 ट्रक गाड़ी। अरे बच्चों, ये देखो कितनी प्यारी काव है। मगर बच्चों, ये यहाँ क्या कर रही है प्यारी काव? ये देखो बच्चों, नीचे तो बहुत सारी गाड़ी पड़ी हुई है खड्डे में और ऊपर ये काव खड़ी हुई है। चलो बच्चों, इस काव को नीचे उतारते हैं और फिर इन सभी गाड़ियों को खड्डे के अंदर से निकालेंगे बच्चों। चलो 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 प्यारी काव, नीचे उतर जाओ और इधर साइड में खड़े हो जाओ। चलो बच्चों, अब इन गाड़ियों को गड्ढे के अंदर से बाहर निकालते हैं। देखो, पहले इस प्लेट को हटाएंगे यहाँ से। और बच्चों देखो, कितने प्यारे प्यारे टॉयज इस गड्ढे के अंदर पड़े हुए हैं। ये देखो बच्चों, ये क्या है? अरे बच्चों, ये तो एक स्कूटर है। देखो बच्चों, कितना प्यारा स्कूटर है। चलो इसे साइड में रख देते हैं बच्चों। अब दूसरे टॉयज को बाहर निकालेंगे। बच्चों, ये क्या है? अरे बच्चों, ये तो एक मॉन्स्टर ट्रक है। देखो कितना प्यारा मॉन्स्टर ट्रक है। चलो इसको भी साइड में रख देते हैं बच्चों। अब दूसरे टॉयज को बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों, कितना प्यारा ट्रैक्टर है ग्रीन कलर का। चलो बच्चों, इस ट्रैक्टर को भी साइड में रख देते हैं और अगले टॉयज को बाहर निकालते हैं। अरे देखो बच्चों, ये क्या है? ये तो एक क्रेन है बच्चों। कितनी छोटी सी और प्यारी सी क्रेन है। चलो इसको भी साइड में रखेंगे और इन दोनों टॉयज को भी बाहर निकालते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों, कितनी प्यारी गाड़ी है। चलो प्यारी गाड़ी, तुम भी साइड में खड़े हो जाओ। और ये देखो बच्चों, ये क्या है? बच्चों, ये तो एक रोड रोलर है। चलो इसको भी साइड में रखते हैं। देखो बच्चों, इस गड्ढे के अंदर से हमने सारी गाड़ियों को बाहर निकाल दिया है बच्चों। अब हम अपने ट्रक को लेकर आगे चलते हैं और प्यारी काव को बाय बाय कहकर हम चलेंगे आगे। मगर बच्चों, उससे पहले इधर देखो, इस खड्डे के अंदर हमें क्या नजर आ रहा है? अरे बच्चों, ये देखो, यहाँ मिट्टी के अंदर क्या दबा हुआ है। चलो बच्चों, इसे जल्दी से बाहर निकालते हैं। चलो बच्चों, मिट्टी को साइड करेंगे और इन्हें निकालेंगे बाहर। बच्चों, ये क्या है? अरे बच्चों, ये तो हमारी काव और डक के बर्तन हैं। देखो बच्चों, जिन्हें हम ढूंढने निकले थे, ये तो हमें यहाँ पर मिला है। चलो बच्चों, इसे साइड में रखते हैं और बर्तनों को बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों, ये देखो, ये कितनी प्यारी हंडिया है। ये तो काव और डक के बर्तन हैं। चलो इन्हें साइड में रखते हैं और बारी बारी से सभी को बाहर निकालते हैं। बच्चों देखो, यहाँ तो हमें सारे बर्तन मिलते जा रहे हैं। चलो इन्हें भी साइड रखते हैं और सभी को बाहर निकालेंगे बच्चों। ये देखो बच्चों, ये क्या है? हमें इसका नाम नहीं पता, लेकिन ये बर्तन ही है। चलो इसे भी साइड में रखते हैं
और क्या हो सकता है इसके अंदर। अरे बच्चों ये देखो, ये तो एक प्लेट है। चलो इसे भी साइड में रखते हैं बच्चों और देखते हैं इसके अंदर क्या मिलेगा हमें को। अरे बच्चों ये क्या है, ये तो एक कटोरी की तरह लगता है। चलो बच्चों इसको भी साइड में रखते हैं और देखते हैं बच्चों इसके अंदर क्या हो सकता है। अरे ये क्या है बच्चों, ये भी एक छोटी सी हंडिया है। चलो इसको भी बाहर रखते हैं। बच्चों ये सारे बर्तन हमें इस खड्डे के अंदर से मिले हैं, लेकिन बच्चों अब इसके अंदर कुछ नहीं। चलो बच्चों ये बर्तन तो हमें यहाँ पर मिले हैं और इसके आसपास देखते हैं, शायद हमें और बर्तन मिल जाएं। अभी सारे बर्तन हमें नहीं मिले, अभी कुछ बर्तन बाकी हैं। चलो बच्चों आगे देखते हैं। अरे बच्चों इधर देखो, इस खड्डे के अंदर मिट्टी के नीचे हमें येलो कलर का कुछ दिखाई दे रहा है बच्चों। चलो मिट्टी को साइड करके इसको भी बाहर निकालते हैं, आखिर ये क्या है। अरे बच्चों देखो देखो, हमने इसे बाहर निकाल लिया है। अरे ये तो एक ऑटो रिक्शा है बच्चों, कितना प्यारा ऑटो है। चलो इसे साइड में रखते हैं और देखते हैं इसके नीचे क्या क्या दबा हुआ है। बच्चों ये देखो, ये क्या है। अरे बच्चों ये तो एक छोटी सी बाल्टी है। चलो इसको भी साइड में रखते हैं। देखो हमारा एक और बर्तन हमें मिल गया। चलो बच्चों और देखते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है। अरे बच्चों ये क्या है, चलो इसे भी बाहर निकालते हैं। अरे बच्चों ये तो एक टिफिन है जो कि हमारा ही है। चलो बच्चों हमारी काव के बर्तन हमें मिलते जा रहे हैं और इस खड्डे के अंदर और तलाश को जारी रखते हैं। देखते हैं आखिर इसके अंदर हमें कितने बर्तन मिलते हैं। लगता है सारे बर्तन यहीं पर दबे हुए हैं बच्चों। ये देखो बच्चों छोटी सी कटोरी, चलो इसको भी साइड में रख देते हैं और देखते हैं बच्चों इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है। अरे बच्चों शायद इसके अंदर अब कुछ नहीं है। अरे देखो ये क्या मिला बच्चों, ये तो एक छोटा सा गिलास है। बच्चों सारे बर्तन मिट्टी में सन गए। बच्चों ये देखो हमें इसके अंदर से 4 बर्तन मिले हैं और एक ऑटो रिक्शा मिला है बच्चों, लेकिन इस खड्डे के अंदर हमें अब कुछ नहीं मिल रहा। चलो बच्चों अब चलते हैं हम आगे। लगता है हमारे बर्तन पूरे हो गए हैं और बच्चों हमने इन बर्तनों को बाहर निकाल लिया है। अब इन्हें ट्रक गाड़ी में लोड करते हैं और अपनी काव और डक के पास लेकर चलते हैं। चलो बच्चों ये देखो सारे बर्तनों को हम ट्रक गाड़ी के पास लेकर आ गए हैं बच्चों। चलो जल्दी जल्दी से इन्हें ट्रक गाड़ी में लोड करते हैं। देखो सबसे पहले हम बकेट को ट्रक गाड़ी में लोड करेंगे और बच्चों अब इस प्लेट को भी ट्रक गाड़ी के अंदर रख देते हैं बच्चों। अब बारी बारी से बच्चों सभी बर्तनों को हम इसके अंदर रख देंगे। ये देखो छोटे से गिलास को भी हमने ट्रक गाड़ी में रख लिया है और ये देखो बच्चों सभी बर्तनों को हम ट्रक गाड़ी में लोड कर रहे हैं। बच्चों ये देखो हमने स्टील के बर्तनों को ट्रक गाड़ी में लोड कर लिया है। बच्चों अब जल्दी से मिट्टी के बर्तनों को भी ट्रक गाड़ी के अंदर लोड करते हैं। चलो बच्चों देखो ये बड़ी वाली हंडिया को इसके अंदर रख देंगे बच्चों और इस वाली दूसरी हंडिया को भी इसके अंदर ही रख देंगे। और ये देखो बच्चों ये कटोरी की तरह है, इसको भी यहाँ पर रख देंगे और इन दोनों को भी ट्रक गाड़ी में जल्दी से लोड कर लेंगे। और बच्चों अब अपने ट्रक को लेकर चलते हैं। चलो ट्रक गाड़ी आगे चलो। देखो प्यारे बच्चों हम सारे बर्तनों को अपनी काव और डक के पास लेकर आ गए हैं। चलो बच्चों अब ये बर्तनों को अपनी काव और डक को सौंपते हैं। चलो इन्हें जल्दी से ट्रक गाड़ी के अंदर से निकालते हैं। चलो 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 बच्चों पहले इस हंडिया को यहाँ पर रख देंगे बच्चों, फिर बारी बारी से सभी बर्तनों को नीचे उतार लेंगे। ये देखो बच्चों हमारी काव और डक कितनी खुश हो रहे हैं। चलो बच्चों जल्दी से बर्तनों को नीचे उतारते हैं। ये देखो प्लेट बच्चों और ये देखो बच्चों गिलास। हम अपनी काव और डक के सभी बर्तनों को लेकर आ गए हैं। और ये देखो बच्चों कटोरी और इसके अंदर भी कुछ बर्तन हैं। और इसमें देखो बच्चों ये क्या है, ये भी छोटी सी हंडिया है बच्चों, इसको भी यहाँ पर रख देंगे। जो बस देखो इसके अंदर ये टिफिन रह गया है, चलो इसको भी नीचे उतारते हैं।
और यहाँ पर रख देंगे। ये देखो बच्चों, हमने सारे बर्तनों को नीचे उतार दिया है और हमारी काऊ और डक कितनी खुश हो रहे हैं। चलो बच्चों, अब अपनी ट्रक गाड़ी को लेकर आगे चलते हैं अपने घर। प्यारे बच्चों, अब हमारा काम कंप्लीट हो गया। चलो अब हम प्यारे काऊ को और डक को बाय बाय कहकर अपने घर चलते हैं। बाय बाय काऊ, बाय बाय डक, हम चलते हैं अपने घर। चलो बच्चों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बच्चों बाय बाय।